हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। तो आज की हमारी सुबह कुछ ऐसे हुई है। ये देखो, ये नाराज़ हो के वहाँ बैठ गए हैं और एक ये पड़े हुए हैं। क्या हाल कर रखे हैं सोफ़े के। ये एक्चुअली हम लोगों ने ये सोफ़ा इसलिए लिया था, ये फोल्ड हो जाता है, पूरा खुल जाता है कि कहीं और शिफ्ट होंगे तो इजी रहेगा। और उसका इजी का पीजी कर दिया इन लोगों ने। दिन भर खेल बना रखा है इन्होंने। ये देखो, इनके सारे टॉयज़ पड़े हैं। और ये सीन है सुबह का। नाश्ता किसी को नहीं करना है, बना के लाए थे, सबने वापस कर दिया। हाँ, ऐसे क्या कर रहे हो? हम्म। और हमारी चाय, ये देखो हम यहाँ पर बैठे हुए हैं, चाय पी रहे हैं। मशीन लगाई है, कपड़े धुल रहे हैं। आज थोड़ी धूप है, बाहर डाल देंगे, आजकल अंदर सूख नहीं रहे कपड़े। गाइस, तो इस टाइम देखो हमने क्या बनाया है। ये सर्दियों के लिए शहद और कलौंजी का मिक्सचर बनाया है थोड़ा सा। इसके लिए हमें चाहिए था शहद और ये है कलौंजी। दोनों चीज़ें ही जाड़ों में बहुत फ़ायदा करती हैं। विंटर्स आ गए हैं तो आप लोग भी एक बार बना के ज़रूर यूज़ करिएगा। इसके बहुत बेनिफिट्स हैं, बना करके रख लीजिए और पूरे फैमिली में जब भी याद आए, सुबह के टाइम, दोपहर के टाइम, जब भी आए, बस थोड़ा सा लेकर के इसको ऐसे बच्चों को भी खिला सकते हैं, आप भी खा सकते हैं, सभी लोग खा सकते हैं। तो ये बहुत फ़ायदा करता है। हम बहुत दिन से बनाने की सोच रहे थे, लेकिन इन लोग की वजह से हमको टाइम नहीं मिलता और याद भी नहीं रहता। ये लोग सब भुलाए रहते हैं हमको। ये देखो, ये भी यहीं खड़े हैं और दूसरे वाले भी हम दिखाते हैं कहाँ है। ये दोनों ना, उनको भी हम कुछ देकर आए थे, तो ये एक्चुअली सीरम का डिब्बा दे के आए थे इनको। देखो नीचे पड़ा है, तो ये खेल रहे हैं, वरना ये भी हमें कुछ नहीं करने दे रहे हैं। ये इनके टॉयज़ पड़े हैं, कपड़े धुल गए हैं, कपड़े फैला दिए। आज हमने बाहर बैल्कनी में कपड़े डाले हैं चेयर पे। हाँ, उठा लो। दद्दू बनाए, चलो दद्दू गर्म करते हैं। गाइस, इनके सोने का टाइम हो गया है, दूध बना के सुला देते हैं, फिर शाम को मिलते हैं। आप लोग एक बार मेरे कहने से ज़रूर बना के रखिएगा और इसके बेनिफिट्स आपको खुद पता चल जाएंगे। एक बार यूज़ करके देखिए। गाइस, शाम हो गई है। ये देखो चाय गिरी पड़ी है। आलू फ्राई करके रखे हैं, बनने जा रहा है आलू का सालन। और ये आहान ऐसी की फीडर बॉयल हो रही है और आहान ऐसी खेल रहे हैं। इनकी फ्रेंड आई है कई दिनों के बाद, तो ये बहुत खुश है। अर्जुनाई, दोनों बहुत खुश हैं, खेल रहे हैं उसके साथ में। आन आन बेबी बोलो, बेबी। आन बेबी बोल रहे हैं आज। आज नहीं, कई दिन से बोल रहे हैं। आन बेबी, बबी। तुमसे किसने कहा बोलने को? ये देखो सब खेल रहे हैं। हाँ, आयशा आई है, आयशा आई है। चलो गाइस, बनाकर मिलते हैं। गाइस, हमारी रोटी बनना स्टार्ट हो गई है, ये देखो। और ये हमारी चाय रखी है। ये हम जान करके थोड़ी ज़्यादा बनाते हैं। 1 घंटे पहले की चाय। मम्मी मेरी गुस्सा करती है कि ऐसे मत बनाया करो, बची हुई चाय मत ना पिया करो, लेकिन दोबारा बनाने में बहुत आलस आता है, तो थोड़ी ज़्यादा बना लेते हैं ताकि पी तो लें हम। ये लोग इतनी मेरी एनर्जी वेस्ट करते हैं ना, बस हम इसी से चार्ज होते हैं, यही चाहिए होती है हमको। ये देखो ऐसे काम करते हैं। ये देखो बैठा हुआ बाबू। आन, और खाओगे? आन को भूख लगी थी, बिस्किट खा रहे हैं। आओ, बन गया, बस थोड़ा सा रह गया। ये देखो इधर हमारा सालन रेडी हो रहा है। ये आलू हमने फ्राई करके रख लिए हैं। ओए, क्या करते हो? चलो अभी मिलते हैं थोड़ी देर में। गाइस, खाना हमारा हो गया है और ये देखो ऐजू खड़े हुए। ऐजू आ जाओ, आओ जल्दी आओ। उधर की लाइट ऑफ कर रखी है। खाना हमारा हो गया है। आज का व्लॉग यहीं पर एंड करते हैं। कल फिर मिलेंगे एक नए व्लॉग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय। हेलो, अब आए, अब आए। किसे दे दो जल्दी से, फ्लाइंग किस दे दो। बाय बाय कर दो। भाई भी करेगा? अच्छा, भाई करेगा। भाई को ना बुला के लाओ, उसको रहने तो वहीं। नहीं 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 नहीं, अच्छा इधर आओ, इधर आओ। कौन? नन्नू, नन्नू। लो, शर्मा आ गए। इनको पता नहीं शर्म इतनी क्यों आती है। चलो गाइस, फिर मिलते हैं, बाय बाय।